जी तो नाज़रीन, ये सॉल्यूशन जो मैं आपको अपने सामने दिखा रहा हूँ, ये हमारे फार्म पे जानवरों को लाने से पहले इस्तेमाल किया जाता है। फार्म में इस सॉल्यूशन का इस्तेमाल मक्खियों, मच्छरों, जुओं और दीगर नुकसानदेह कीड़ों के कंट्रोल और ख़ास तौर पे चिचड़ों के लिए इसको स्प्रे किया जाता है। इस सॉल्यूशन को पूरे फार्म के अंदर स्प्रे करने के बाद और फार्म के इर्द-गिर्द चूना लगाने के बाद इन जानवरों को यहाँ पे छोड़ दिया जाएगा, ताकि ये बीमारियों से महफूज़ अपने नेचुरल हैबिटेट में रहें।